जाने की खबर मेरे कानों तक देर से पहुंची। जब तक समझा तब तक तुम बहुत दूर निकल गई। मैं पीछे की ओर दौड़ा पर तुम आगे की ओर भाग गई। अब तो सिर्फ तुम्हारी धूल मेरे हाथों में है। तुम्हारा घर अब मेरे लिए एक विदेशी जगह है, जहाँ तुम रहती हो पर मैं वहाँ अजनबी हूँ। मैंने कई बार दरवाजे पर खड़े होने की कोशिश की, पर हर बार मेरा साहस टूट गया। मेरे पैर पीछे हट गए। तुम्हारी माँ से मिलता हूँ तो वो मुझे अलग नजर से देखती है, जैसे मैं तुम्हारी खुशी का चोर हूँ, तुम्हारी शांति का विनाश करने वाला। शायद वो सही है, क्योंकि तुम्हारे साथ मैं सिर्फ दर्द ले आया था। कोई खुशी नहीं, कोई हंसी नहीं, सिर्फ एक अधूरा प्यार। मेरे दोस्त मुझे समझाते हैं कि नए रिश्ते बना लो, पर वे नहीं जानते कि तुम केवल एक रिश्ता नहीं हो। तुम मेरी हर सांस हो, मेरी हर धड़कन हो। नया रिश्ता बनाना मतलब अपने को मारना है। तुम्हारी बहन ने एक बार कहा कि तुम अब खुश हो। मेरा दिल टूट गया, क्योंकि खुशी तुम्हारे चेहरे पर दिख रही थी। मैं चाहता हूँ कि तुम खुश रहो, भले ही मेरे बिना, पर ये जानना कि तुम सचमुच खुश हो। मेरे दिल को चीर देता है। तुम्हारे बिना का पहला दिन सबसे कठोर था, दूसरा दिन और भी दर्दनाक था, तीसरा दिन तो बस अंधकार था। अब हजारों दिन गुजर गए, पर हर दिन पहले जैसा ही है। जैसे समय रुक गया है, और मैं उसी पल में फंसा हूँ। तुम्हारी कमीज की खुशबू अभी भी मेरे तकिए पर है। मैं सोता हूँ तो तुम्हें पास महसूस करता हूँ, पर जागता हूँ तो सिर्फ खाली बिस्तर। मैंने कई बार उसे धोने की कोशिश की, पर हर बार तुम्हारी याद मुझे रोक देती है। बाहर निकलता हूँ तो कहीं भी एक जैसी चीजें दिखती है। वही रंग, वही कपड़े, वही हाथ की गतिविधि। मैं तुरंत सोचता हूँ क्या ये तुम हो? फिर निराशा होती है, और मैं फिर से अकेले में डूब जाता हूँ। तुम्हारे शहर की हर सड़क को मैंने नाप लिया है। हर कोने में तुम्हारी यादें ढूंढता हूँ, जैसे कोई खोई हुई चीज। कई बार मैंने सोचा कि शहर बदल लूं, पर जानता हूँ कि नए शहर में भी तुम ही मिलोगी। रात को सितारों को देखता हूँ और गिनता हूँ, हर तारे को एक नाम देता हूँ। तुम्हारे नाम के अलग अलग रूप। सोचता हूँ कि शायद कोई तारा तुम ही हो, और मैं यहाँ से तुम्हारी और हाथ बढ़ाता हूँ, पर पहुँच नहीं पाता। तुम्हारा एक पुरानी पोशाक कभी मेरी कबाड़ के डिब्बे में है।
मैं कभी कभी उसे निकालता हूँ और देखता हूँ ये एक मजेदार पोशाक है जिसमें तुम बहुत प्यारी दिखती हो, पर अब ये सिर्फ एक अवशेष है तुम्हारी अनुपस्थिति का प्रमाण। मैंने तुम्हारा नाम अपने फोन की सभी जगहों से हटा दिया है, पर अंदर में वो अभी भी है, हर जगह हर समय। जब भी नया फोन खरीदता हूँ पहली चीज तुम्हारा नाम सेव करता हूँ, फिर डिलीट कर देता हूँ। ये चक्कर हर बार दोहराया जाता है। तुम्हारे जाने के बाद मेरी नींद गहरी नहीं होती, हल्की नींद में तुम मुझसे बातें करती हो, हंसती हो। सुबह जब उठता हूँ तो लगता है कि तुम्हारी बातें सुना ही नहीं। रात भर का सपना सिर्फ एक सपना ही रह जाता है। मैंने तुम्हारे लिए एक डायरी लिखी है जिसमें हर दिन का अनुभव है। कैसा दिन था, क्या सोचा, क्या महसूस किया, और जब पढ़ता हूँ तो सिर्फ दर्द और पछतावा मिलता है। कोई खुशी नहीं, कोई सांत्वना नहीं। तुम्हारे पहलुओं में सोना अब एक विलासिता बन गई है जो मेरे लिए असंभव है। तुम्हारे साथ हंसना अब सिर्फ स्मृति में है। तुम्हारे साथ गुस्सा करना अब सिर्फ ख्वाब। तुम्हारे जाने की खबर मेरे कानों तक देर से पहुंची, जब तक समझा तब तक तुम बहुत दूर निकल गई। मैं पीछे की ओर दौड़ा पर तुम आगे की ओर भाग गई। अब तो सिर्फ तुम्हारी धूल मेरे हाथों में है। तुम्हारा घर अब मेरे लिए एक विदेशी जगह है, जहाँ तुम रहती हो पर मैं वहाँ अजनबी हूँ। मैंने कई बार दरवाजे पर खड़े होने की कोशिश की, पर हर बार मेरा साहस टूट गया। मेरे पैर पीछे हट गए। तुम्हारी माँ से मिलता हूँ तो वो मुझे अलग नजर से देखती है, जैसे मैं तुम्हारी खुशी का चोर हूँ, तुम्हारी शांति का विनाश करने वाला। शायद वो सही है, क्योंकि तुम्हारे साथ मैं सिर्फ दर्द ले आया था। कोई खुशी नहीं, कोई हंसी नहीं, सिर्फ एक अधूरा प्यार। मेरे दोस्त मुझे समझाते हैं कि नए रिश्ते बना लो, पर वे नहीं जानते कि तुम केवल एक रिश्ता नहीं हो। तुम मेरी हर सांस हो, मेरी हर धड़कन हो। नया रिश्ता बनाना मतलब अपने को मारना है। तुम्हारी बहन ने एक बार कहा कि तुम अब खुश हो। मेरा दिल टूट गया, क्योंकि खुशी तुम्हारे चेहरे पर दिख रही थी। मैं चाहता हूँ कि तुम खुश रहो, भले ही मेरे बिना, पर ये जानना कि तुम सचमुच खुश हो। मेरे दिल को जी
तासीर देता है। तुम्हारे बिना का पहला दिन सबसे कठोर था, दूसरा दिन और भी दर्दनाक था, तीसरा दिन तो बस अंधकार था। अब हजारों दिन गुजर गए, पर हर दिन पहले जैसा ही है, जैसे समय रुक गया है, और मैं उसी पल में फंसा हूँ। तुम्हारी कमीज की खुशबू अभी भी मेरे तकिए पर है। मैं सोता हूँ तो तुम्हें पास महसूस करता हूँ, पर जागता हूँ तो सिर्फ खाली बिस्तर। मैंने कई बार उसे धोने की कोशिश की, पर हर बार तुम्हारी याद मुझे रोक देती है। बाहर निकलता हूँ तो कहीं भी एक जैसी चीजें दिखती है, वही रंग वही कपड़े, वही हाथ की गतिविधि। मैं तुरंत सोचता हूँ क्या ये तुम हो? फिर निराशा होती है, और मैं फिर से अकेले में डूब जाता हूँ। तुम्हारे शहर की हर सड़क को मैंने नाप लिया है। हर कोने में तुम्हारी यादें ढूंढता हूँ, जैसे कोई खोई हुई चीज। कई बार मैंने सोचा कि शहर बदल लूं, पर जानता हूँ कि नए शहर में भी तुम ही मिलोगी। रात को सितारों को देखता हूँ और गिनता हूँ, हर तारे को एक नाम देता हूँ। तुम्हारे नाम के अलग अलग रूप। सोचता हूँ कि शायद कोई तारा तुम ही हो, और मैं यहाँ से तुम्हारी और हाथ बढ़ाता हूँ, पर पहुँच नहीं पाता। तुम्हारा एक पुरानी पोशाक कभी मेरी कबाड़ के डिब्बे में है, मैं कभी कभी उसे निकालता हूँ, और देखता हूँ ये एक मजेदार पोशाक है, जिसमें तुम बहुत प्यारी दिखती हो, पर अब ये सिर्फ एक अवशेष है। तुम्हारी अनुपस्थिति का प्रमाण। मैंने तुम्हारा नाम अपने फोन की सभी जगहों से हटा दिया है, पर अंदर में वो अभी भी है, हर जगह हर समय। जब भी नया फोन खरीदता हूँ, पहली चीज तुम्हारा नाम सेव करता हूँ, फिर डिलीट कर देता हूँ। ये चक्कर हर बार दोहराया जाता है। तुम्हारे जाने के बाद मेरी नींद गहरी नहीं होती, हल्की नींद में तुम मुझसे बातें करती हो, हंसती हो। सुबह जब उठता हूँ तो लगता है कि तुम्हारी बातें सुना ही नहीं। रात भर का सपना सिर्फ एक सपना ही रह जाता है। मैंने तुम्हारे लिए एक डायरी लिखी है, जिसमें हर दिन का अनुभव है। कैसा दिन था, क्या सोचा, क्या महसूस किया, और जब पढ़ता हूँ तो सिर्फ दर्द और पछतावा मिलता है। कोई खुशी नहीं, कोई सांत्वना नहीं। तुम्हारे पहलुओं में सोना अब एक विलासिता बन गई है, जो मेरे लिए असंभव है। तुम्हारे साथ हंसना अब सिर्फ स्मृति में है, तुम्हारे साथ गुस्सा करना अब सिर्फ ख्वाब। तुम्हारे जाने की खबर मेरे कानों तक देर से पहुंची। जब तक समझा तब तक तुम बहुत दूर निकल गई। मैं पीछे की ओर दौड़ा पर तुम आगे की ओर
एक विदेशी जगह है जहाँ तुम रहती हो पर मैं वहाँ अजनबी हूँ। मैंने कई बार दरवाजे पर खड़े होने की कोशिश की, पर हर बार मेरा साहस टूट गया, मेरे पैर पीछे हट गए। तुम्हारी माँ से मिलता हूँ तो वो मुझे अलग नजर से देखती है, जैसे मैं तुम्हारी खुशी का चोर हूँ, तुम्हारी शांति का विनाश करने वाला। शायद वो सही है, क्योंकि तुम्हारे साथ मैं सिर्फ दर्द ले आया था। कोई खुशी नहीं, कोई हंसी नहीं, सिर्फ एक